Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum viewers. Welcome back to my YouTube channel. How are you viewers? Hope you all are fine. Hope you all are doing good. कैसे हैं आप तमाम लोग? जैसा कि आप देख सकते हैं आज की वीडियो में हम आप लोगों के लेकर आए हैं डेनिम हैंडबैग्स आइडिया। डेनिम हैंडबैग कलेक्शन है मोस्ट ब्यूटीफुल हैंडबैग्स आइडिया। मोस्ट ब्यूटीफुल हैंडबैग्स कलेक्शन, क्लासी हैंडबैग्स आइडिया, trendy handbags ideas, most beautiful handbags idea, most beautiful handbags collection, बेस्ट एंड अमेजिंग आइडियाज़ हैं, बेस्ट एंड अमेजिंग कलेक्शन है। चैनल को सपोर्ट करें, वीडियोस को शेयर करें, वीडियोस को लाइक करें और हमें बताएं कि आपको हमारी ये अमेजिंग कलेक्शन कैसी लगी। बेस्ट एंड अमेजिंग ट्रेंडी आइडिया, सुपर ट्रेंडी सुपर अमेजिंग कलेक्शन, सुपर क्लासी आइडिया, सुपर क्लासी कलेक्शन है। ब्यूटीफुल आइडियाज, ब्यूटीफुल कलेक्शन, ब्यूटीफुल वीडियोस, हैंडबैग से रिलेटेड कोई भी आइडिया, कोई भी वीडियो आपको पसंद आती है तो आप हमें कमेंट करके बताएं। हम आप लोगों के लिए बेहतरीन कलेक्शन लेस वर्क के साथ प्रिंटेड हैंडबैग्स आइडियाज़, यूनिक हैंडबैग्स आइडियाज़, यूनिक हैंडबैग्स कलेक्शन, क्लासी हैंडबैग्स आइडियाज़, ट्रेंडी हैंडबैग्स आइडियाज़, बेस्ट अमेजिंग हैंडबैग कलेक्शन है, बेस्ट अमेजिंग हैंडबैग आइडियाज़ हैं, बेस्ट आइडियाज़, बेस्ट कलेक्शन, बेस्ट वीडियोस देखिए आप हमारे चैनल हमारी वीडियोस के थ्रू देखते रहते हैं। यूनिक एंड अमेजिंग कलेक्शन, यूनिक एंड अमेजिंग आइडियाज़, सुपर क्लासी, सुपर अमेजिंग, सुपर ट्रेंडी कलेक्शन है, सुपर ट्रेंडी आइडियाज़ हैं। जो आइडिया जो वीडियोस आपको हमारे चैनल के थ्रू पसंद आते हैं सिंपली कमेंट करें, वीडियोस को शेयर करें, वीडियोस को लाइक करें। जैसे कि आप देख सकते हैं हैंडमेड हैंडबैग्स आइडियाज़, बेस्ट हैंडबैग्स आइडियाज़, बेस्ट हैंडबैग्स कलेक्शन, यूनिक हैंडबैग्स आइडियाज़, यूनिक हैंडबैग्स कलेक्शन, सुपर ट्रेंडी सुपर अमेजिंग। तो व्यूअर्स जो आइडिया जो वीडियोस आपको हमारे चैनल के थ्रू अच्छे लगते हैं आप हमें बता सकते हैं। बेस्ट एंड अमेजिंग सुपर ट्रेंडी सुपर गॉर्जियस आइडिया, बेस्ट एंड अमेजिंग कलेक्शन। आप किसी भी वेस्ट जीन्स को रिसाइकल करके यूज़ कर सकते हैं हैंडबैग्स के लिए, उसको स्टाइलिश बना सकते हैं। डू इट योर सेल्फ के थ्रू आप हैंडमेड डेनिम बैग्स यूज़ कर सकते हैं। डेनिम बैग्स के आइडिया, डेनिम बैग्स के कलेक्शन, यूनिक आइडियाज़, यूनिक कलेक्शन, यूनिक वीडियो, सुपर ट्रेंडिंग सुपर अमेजिंग कलेक्शन, सुपर ट्रेंडिंग सुपर अमेजिंग आइडिया, बेस्ट आइडियाज़, बेस्ट कलेक्शन, बेस्ट वीडियोस, यूनिक आइडियाज़, यूनिक कलेक्शन, यूनिक वीडियोस आपको हमारे चैनल के थ्रू देखने को मिलती रहती है। व्यूअर्स ये आप पे डिपेंड करता है कि आपको किस टाइप के आइडियाज़ वीडियोस पसंद आते हैं। सिंपली कमेंट करके बताएं ताकि हम आप लोगों के लिए बेहतरीन वीडियो बेहतरीन आइडियाज़ लेकर आ सकें। यूनिक वीडियोज़ यूनिक आइडियाज़ लेकर आ सकें। टॉप ट्रेंडी टॉप क्लासी वीडियोस, टॉप ट्रेंडी टॉप क्लासी आइडियाज़, यूनिक आइडियाज़, ट्रेंडी कलेक्शन, ब्यूटीफुल आइडियाज़, ब्यूटीफुल कलेक्शन, ब्यूटीफुल वीडियोस,
बेल्ट के साथ, बकल्स के साथ आप इन्हें डेकोरेट भी कर सकते हैं। सुपर ट्रेंडी, सुपर अमेजिंग कलेक्शन, सुपर ट्रेंडी, सुपर अमेजिंग आइडियाज़ हैं। बेस्ट आइडियाज़, बेस्ट कलेक्शन, बेस्ट वीडियोस। सुपर अमेजिंग कलेक्शन, super trendy ideas, best ideas, best collection, unique ideas, unique collection, unique videos. हम आप लोगों के लिए आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आइडियाज़ वीडियोस लेकर आते हैं। ट्रेंडी आइडियाज़, ट्रेंडी वीडियोस लेकर आते हैं। मॉडर्न आइडियाज़, मॉडर्न वीडियोस, मॉडर्न कलेक्शंस लेकर आते हैं। इंशाल्लाह ताला आगे भी लेकर आते रहेंगे। आपने हमारे चैनल को सपोर्ट ज़रूर करना है, हमारी वीडियोस को शेयर ज़रूर करना है, हमारी वीडियोस को लाइक ज़रूर करना है और हमें कमेंट करके ज़रूर बताना है कि आपको हमारे शो किए हुए ये हैंडमेड डेनिम बैग्स आइडियाज़ कैसे लगते हैं, ताकि हम आप लोगों के लिए आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग आइडियाज़ वीडियोस लेकर आएँ। अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले जाकर करें चैनल को सब्सक्राइब, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हम जब भी वीडियो अपलोड करें आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे और आप हमारे आइडियाज़ और वीडियोस को देखते रहें। सुपर अमेजिंग, सुपर गॉर्जियस आइडिया, सुपर अमेजिंग, सुपर गॉर्जियस कलेक्शन। यूनिक आइडियाज़, यूनिक कलेक्शन, यूनिक वीडियोस। अगले वीडियो तक के लिए अपना बहुत ख्याल रखें, मुझे अपनी दुआ में याद रखें। Take care of yourself and your family members. Remember me in your prayers. Till the next video, fi aman Allah, Allah Hafiz friends. Take care and good.